नमस्कार दोस्तों, आपका फिर से स्वागत है हमारे YouTube चैनल हेल्थ केयर बाय मेडिकल में। और आज हम जिसकी बात करने जा रहे हैं वो है टोरेक्स कफ सिरप। तो आज इसके बारे में पूर्ण जानकारी लेंगे, जिसमें क्या इसके कंटेंट हैं, क्या इसके यूज हैं, क्या इसकी डोज है, क्या इसकी साइड इफ़ेक्ट है, और अंत में हम बात करेंगे किस प्रकार के मरीज़ को ये दें और क्या क्या इसमें सावधानियाँ रखें। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले अगर इसकी कंपनी की बात करें तो टोक्यो जो कंपनी है वो इसे बनाती है। और अगर रेट की बात करें तो ये देखिए 99 रुपीज़ है। ये 100 ml का एक पैक है। टोरेक्स हो तो अलविदा खांसी, सुना ही होगा आपने। तो अब बात करते हैं इसके कंटेंट के बारे में। कंटेंट की बात करें तो अब देखिए डाइफेंद्रामाइन हाइड्रोक्लोराइड है 12.5 mg, और जो टेरपिन हाइड्रेट है वो है 7.5 mg, और जो अमोनियम क्लोराइड है वो है 125 mg, और सोडियम सिट्रेट है वो 55 mg। ये जो है ये पर 5 ml कंटेंट है। और अगर इसके हम देखते हैं हम तो इसके अंदर आपको मिलेगा मिंथोल, जो बेस फ्लेवर है वो इसके अंदर मिलता है। तो चलिए अब बात करते हैं इसके यूज़ की। इसके यूज़ की बात करें, जो आप सामान्य बुखार या गले में खुजली या खराश और सभी प्रकार की खांसी होती है, सूखी, बलगम या स्मोकिंग कफ होती है, और किसी भी प्रकार के गले के इन्फेक्शन या दिक्कत में आप इसे मरीज़ को दे सकते हैं। तो अब बात करते हैं आगे, हम बात करते हैं डोज़ की। डोज़ की अगर बात करें तो आप इसे मरीज़ की उम्र और वेट के हिसाब से अलग अलग डोज दे सकते हैं, मगर हम नॉर्मल जो डोज़ की बात करें तो 10 ml आप इसे दिन में 2 बार, अगर ज़्यादा दिक्कत हो तो आप दिन में 3 बार इसे दे सकते हैं। और अब हम बात करते हैं साइड इफ़ेक्ट्स की। साइड इफ़ेक्ट की बात करें तो कई बार जो डोज है वो कम या ज़्यादा होने के कारण इसमें मरीज पर कोई दुष्प्रभाव दिखाई देने शुरू हो जाते हैं, जिसमें सामान्य बुखार, मदनाड़ी, उच्च रक्तचाप, सीने में जलन, सांस लेने में दिक्कत जैसी अनियमितताएं दिखाई देती हैं। तो आप इसे पूर्ण रूप से ध्यान से दें और जो उस पर डोज सही लगे वो ही दें। तो अंत में हम बात कर रहे हैं इसकी सावधानियों की। सावधानियों की बात करें तो इसमें आप 1 वर्ष से कम जो बच्चा है उसे आप कभी भी टोरेक्स कफ सिरप ना दें, क्योंकि वो इस पर दुष्प्रभाव डालेगी और उसकी डोज भी बढ़ सकती है। तो बच्चा आगे जब बीमार होगा तो वो आसानी से आपसे ठीक नहीं होगा। तो इसलिए आप 1 वर्ष से कम बच्चे को ना दें। यदि आप इसे गर्भवती महिला, स्तनपान वाली महिला या अन्य किसी भी गंभीर बीमारी से ग्रस्त व्यक्ति को, मरीज को देते हैं तो एक बार एक अच्छे फिजिशियन की सलाह ज़रूर ले लें, और उसकी सलाह के बाद ही आप उसे देनी है तो दें, वरना उसे टोरेक्स कफ सिरप कभी ना दें। और कई बार जो इसका साइड इफ़ेक्ट है वो आँखों की रोशनी पर भी दिखाई देता है। इसलिए अगर किसी व्यक्ति को नेत्र संबंधी रोग है तो उसे टोरेक्स कफ सिरप ना दें। और जो ध्यान रखने वाली बात ये है कि अगर कोई व्यक्ति शराब पीता है और उससे खांसी जुकाम के लिए आप टोरेक्स देते हैं तो इसे स्पष्ट बोल दें कि अगर आप शराब पियोगे तो इसे ना लें, क्योंकि इसके दुष्प्रभाव देखने को मिल सकते हैं। तो ये थी टोरेक्स के बारे में पूर्ण जानकारी। इस प्रकार की अनेक जो दवाइयों से रिलेटेड रिव्यू के लिए आप हमारा चैनल विजिट कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक करें, शेयर करें और हमारा चैनल सब्सक्राइब करें, जिस पर डेली आपको एक वीडियो मिलती रहेगी आपकी हेल्थ से रिलेटेड, आपके मेडिकल से रिलेटेड और आपकी हर एक बीमारी से रिलेटेड। थैंक यू सो मच।